نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجیے. دعا مانگی. اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. دوسری دعا بھی. وحبنی لحسن اخلاقی لا یهدی لحسنها الا انت واصرف عنی سیئها لا یصرف عنی سیئها الا انت. الغضب, غصہ, anger. جعفر بن محمد کہتے ہیں کہ الغضب مفتاح کل شر. غضب یا غصہ ہر شر کی کنجی ہے, یعنی غصے سے بہت سی برائیاں جنم لیتی ہیں. عبداللہ بن مبارک سے پوچھا گیا کہ آپ حسن اخلاق کو ہمارے لیے ایک کلمے میں بیان کر دیں کہ حسن اخلاق کس چیز کا نام ہے, اچھا اخلاق کس کو کہتے ہیں. فرمایا, ترک الغضب, غصہ چھوڑنا. غصہ چھوڑ دینا, یہی حسن اخلاق ہے. حسن بصری کہتے ہیں کہ جس شخص میں چار صفات پائی جائیں, اللہ نے اسے شیطان سے بھی بچا لیا اور جہنم کی آگ بھی اس پر حرام فرما دی. اور وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ کہ آدمی اپنے نفس پہ قابو رکھے, رغبت, خوف, شہوت اور غضب کے وقت. رغبت, خوف, شہوت اور غضب کے وقت. رغبت کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کسی چیز کی طرف میلان ہونا. خوف, ڈر. شہوت, جیسے نفسانی خواہشات ہوتی. اور غضب, غصہ. اگر ان چار مقامات پر انسان اپنے آپ کو سنبھال لے, اعتدال میں رکھے, تو ایسا انسان شیطان کے شر سے, شیطان کے ہتھکنڈوں سے اور جہنم کی آگ سے محفوظ ہو جاتا ہے. عربی زبان میں غضب یا غصے کے لیے مختلف الفاظ استعمال ہوتے ہیں اور اس کے درجے بھی مختلف ہوتے ہیں. پہلا درجہ ہے سخت کا, سین خا تو. سخت کا معنی ہوتا ہے خلاف مرضی کام کرنا, مرضی کے خلاف کام کرنا. اور سخت کہتے ہیں ناپسندیدگی. یہ غصے کا پہلا درجہ ہوتا ہے کہ جب کسی کی کوئی بات یا کوئی کام آپ کو اچھا نہ لگے, یو ڈونٹ لائک اٹ. تو جو بات آپ کو اچھی نہیں لگتی تو اس پر آپ کے اندر کیا ری ایکشن ہوتا ہے؟ اریٹیشن ہوتی. ضروری نہیں کہ آپ ظاہر کریں یا نہ کریں, لیکن یو گیٹ اریٹیٹڈ. مثلا آپ لکھ رہے ہیں اور کوئی کہیں شور آ رہا ہے کہیں سے, یا ساتھ والے نے کوئی آپ کو ایک کونی لگا دی یا زور سے کتاب پلٹ دی, تو کیا ہوتا ہے؟ یو ڈونٹ لائک اٹ اینڈ دین یو گیٹ اریٹیٹڈ. تو یہ جو کیفیت ہے یہ کیا ہے؟ سخت. اور بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ بڑے کا چھوٹے کے عمل پہ ناراض ہونا یہ بھی سخت ہے. جیسے ماں باپ بچوں کی کسی بات پر ناپسندیدگی کا اظہار کریں, تو یہ بھی اسی درجے میں آتا ہے. دوسرا درجہ ہوتا ہے غیظ, غین یا غو. ایسی ناراضگی جو انسان کا دوران خون تیز کر دے. اس کہتے ہیں نا آئی ایم بوائلنگ. تو جب آپ کا خون ابلنے لگے, خون تیز ہو جائے, تو یہ غیظ ہوتا ہے. یہ دوسرا درجہ ہے اریٹیشن سے آگے. اس کا تعلق اپنی ذات سے بھی ہوتا ہے. یعنی بعض اوقات انسان اپنی ہی کسی عادت پر, اپنی ہی کسی بات پر غضبناک ہوتا ہے. اور اس میں ضروری نہیں ہوتا کہ انسان پھر کوئی آگے کاروائی کرے یا نہ کرے. یعنی جیسے پہلے درجے میں بھی ضروری نہیں کہ کوئی ری ایکشن ہو, دوسرے میں بھی یعنی غیظ میں بھی ضروری نہیں کہ کوئی ری ایکشن ہو. اس میں کیا ہوتا ہے؟
कि इंसान इग्नोर भी कर सकता है, कंट्रोल भी कर लेता है। लेकिन इसके बाद अगला दर्जा है गजब का, जिसमें इंसान रिएक्शन जाहिर करता है, और ये गुस्से के लिए आम लफ्ज भी है, क्योंकि बहुत कम ऐसा होता है कि किसी को गुस्सा आए और फिर वो रिएक्शन जाहिर न करे। तो इंतकाम पे उतर आने के लिए लफ्ज गजब आता है, यानी गजबनाक होकर इंतकाम पे उतरना। इसके बाद हर्द का लफ्ज भी आता है, हा रा दाल, हा रा और दाल, हर्द नाराज होना, मना करना, गुस्से की वजह से इंतकामी कार्रवाई की कैफियत। लेकिन ये गुस्से के बाद की कैफियत का नाम है एक तरह से, यानी गुस्से के बाद जो कुछ इंसान करता है उसके लिए हर्द का लफ्ज आता है। हर्द गुस्सा नहीं होता, यानी गुस्से का जो आउटकम है या उसके बाद, यानी आफ्टर एंगर जो कुछ इंसान रिएक्शन जाहिर करता है उस पर। कुरान मजीद में ये लफ्ज आया है, वगदउ अला हर्दिन कादिरीन। तो गुस्सा क्या है दरअसल? इंसान के अंदर एक ऐसा इमोशन नेगेटिवली जिसका इजहार या मनफी इजहार इंसान के लिए मुश्किलात का बायस बनता है। इन पहली बात तो यह है कि गुस्सा हर एक करता है, हर एक के अंदर है। दिस इज वेरी नेचुरल। कोई शख्स ऐसा नहीं कि वो गजबनाक ना हो या गुस्सा ना करे। और अल्लाह सुबहान तआला ने हर बंदे के अंदर उसके दिफा के लिए अपनी इज्जत आबरू, अपने दीन ईमान, अपने खानदान, अपने माल, इसके दिफा के लिए एक ऐसी चीज रख दी है कि जब भी इनमें से किसी एक चीज को कोई नुकसान होने लगता है तो इंसान फौरी तौर पर गुस्से में आता है। तो इन चीजों के दिफा के लिए इंसान के अंदर, यानी ख्वाह वो अपनी जाती इज्जत हो या माल हो या औलाद हो या फिर दीन ईमान हो या दीन से मुतल्लिक कोई भी चीज हो, जैसे कुरान मजीद है या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है या कोई भी चीज जो हमें प्यारी हो, यानी जिन चीजों को हम कीमती समझते हैं उनका नुकसान हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो उस नुकसान से बचने या बचाने के लिए इंसान का जो रिएक्शन होता है उसमें गुस्सा काम आता है। बाज़ुकात आप बच्चों के साथ कहीं जा रहे होते हैं तो वो कोई ऐसी हरकत करते हैं रास्ते में कि जो उनके लिए नुकसानदेह हो सकती, तो आप क्या करते हैं? गुस्से से उनका बाजू पकड़ लेते हैं, एक दो सुना भी देते हैं। तो ये भी दरअसल क्या है? दिफा, प्रोटेक्शन। इसी तरह अगर आपको कोई बुरा भला कहता है तो जवाबन आप अपने आप को बचाने के लिए क्या करते हैं? कोई जवाबी कार्रवाई करते हैं, बात करते हैं। फिर इसी तरह कोई किसी आपकी मादी चीज को कोई नुकसान पहुंचाने लगता है, मसलन कोई कुछ चुराने लगे या उठाने लगे, तो भी आपके अंदर क्या एहसासात पैदा होते हैं? गुस्से के। तो इन मुख्तलिफ मकामात पर जो आपका रिएक्शन होता है वो गुस्सा कहलाता है। यानी गुस्सा फायदा मंद भी है, गुस्सा सिर्फ एक नेगेटिव चीज नहीं है। अल्लाह ने किसी मकसद के लिए गुस्सा हमारे अंदर रखा है, और गुस्सा कुव्वत का सबब भी बनता है। मसलन अगर आप बहुत लो भी फील कर रहे हैं या अपने अंदर किसी तरह की कमजोरी, तो अचानक कोई शख्स आपके साथ ऐसा मामला करता है तो आप अपनी सारी कमजोरी भूलकर क्या होते हैं? फौरी तौर पर ताकतवर हो जाते हैं, और आप में एक हिम्मत, जोश, जज्बा आ जाता है, इंतहाई कुव्वत आ जाती है जो आम हालात में नहीं आती। तो कुछ कामों को करने के लिए इंसान को कुव्वत भी चाहिए होती है, और सेल्फ डिफेंस या अपनी प्यारी चीजों के डिफेंस में इंसान भरपूर कुव्वत लगाता है। तो गुस्सा नेचुरल इमोशन है, इंसान के लिए जरूरी भी है, फायदामंद है, किसी मकसद के लिए रखा गया है, लेकिन बेहद जरूरी है कि इंसान उसका इस्तेमाल दुरुस्त जगह पर करे और दुरुस्त तरीके पर करे। तो इस चैप्टर को पढ़ने का असल मकसद क्या है? कि हम ये सीख सकें कि अल्लाह की इस नेमत को हमें किस तरह इस्तेमाल करना है, और ये एक ऐसा मकसद है जो हासिल हो सकता है। ऐसा नहीं कि हम इतने कमजोर हों कि मकसद पूरा ना कर सकें। क्या मकसद? कि गुस्से जैसे इमोशन या गुस्से जैसी
ताकत या कुव्वत या गुस्से के दुरुस्त इस्तेमाल के जरिए हम फायदा उठाएं। यानी हम ये सीखें कि कब नाराज होना है, कहाँ नाराज होना है, कितना होना है, कैसे होना है, ये है मकसद। और जायद जरूरत गुस्से को किस तरह अपने अंदर से रुखसत कर दें। तो गुस्सा मुस्बत तरीके से भी इस्तेमाल हो सकता है और गुस्सा मनफी तरीके से भी, क्योंकि मनफी तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो मनफी नतायज आएंगे, और अगर मुस्बत तरीके से मुस्बत तौर पर इस्तेमाल करेंगे तो मुस्बत नतायज आएंगे। قال الله تعالى وإذا ما غضبوا هم يغفرون سورة الشورى آیت نمبر 37۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اور اگر غصہ آ جائے تو درگزر کر جاتے ہیں، معاف کر دیتے ہیں، آلٹرنیٹ بیہیویئر اختیار کرتے ہیں، اس کا رخ موڑ دیتے ہیں۔ یہ بھی غصے کا استعمال ہے۔ غصہ آتا ہے، وإذا ما غضبوا، آتا ہے غصہ، وہ تو آئے گا، لیکن اس کا اظہار کیسے کرتے ہیں؟ ہم یغفرون، معاف کر کے۔ قال اللہ تعالی والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، آل عمران 134۔ اللہ تعالی کا ارشاد ہے جو غصے کو پی جاتے ہیں اور دوسروں کے قصور معاف کر دیتے ہیں۔ کاظمین کس کی جمع ہے؟ کاظم کی، اور غیظ کا معنی تو آپ کو معلوم ہو ہی گیا۔ والکاظمین الغیظ، یعنی غصہ تو آتا ہے لیکن غصے کو کیا کرتے ہیں؟ روک لیتے ہیں، باندھ کے رکھتے ہیں۔ کظم کا معنی ہوتا ہے تسمے کا باندھنا، پانی کا جو واٹر بیگ ہوتا ہے نا، جسے مشک کہتے ہیں، مشک کے منہ کو باندھنے کے لیے جو ڈور استعمال ہوتی ہے اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں کسی بھی گرم پانی کی بوتل کا منہ بند کرنے سے، کہ اگر اس کو کھلا چھوڑ دیا جائے تو کیا ہوگا، اس کے چھینٹے باہر اڑ کے یا سپل آؤٹ ہو کر وہ نقصان دے گی، لیکن اگر اس کو کنٹرول کر لیا جائے تو وہ گرم تو ہوگی اندر سے لیکن نقصان دے نہیں ہوگی۔ تو اہل ایمان کون ہوتے ہیں؟ جو اپنے غصے کو کنٹرول کرنا جانتے ہیں۔ والعافین عن الناس، اور لوگوں سے درگزر کرنے والے ہیں، معاف کرنے والے ہیں۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ دونوں جگہ پر غصے کا علاج کیا بتایا گیا، یا غصے کو کنٹرول کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ درگزر کرنا۔ اب دیکھیے کہ جب غصہ آتا ہے نا تو تین طرح ری ایکشن ہو سکتا ہے۔ ایک ہے ہم غصے کو ایکسپریس کریں، دوسرا ہے سپریس کریں، تیسرا ہے کام ڈاؤن کریں۔ یا تو اپنے آپ کو ایکسپریس کریں، یا سپریس کریں، اور یا پھر کام ڈاؤن ہو۔ ایکسپریس کرنے کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں، مثبت اور منفی۔ بعض اوقات ایکسپریس کرنا ضروری ہوتا ہے۔ سپریس کرنا جو ہے اچھا ہے، لیکن اگر انسان اس کے نتیجے میں اپنا نقصان کرنے لگے، کہ جیسے بعض لوگ غصہ کنٹرول تو کر جاتے ہیں لیکن اپنے اندر اتنا کھولتے رہتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں وہ کئی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور تیسرا کیا ہے؟ کہ غصہ آئے، کنٹرول کیا جائے اور خود کو کام ڈاؤن کر لیا جائے، اور یہ کیفیت صرف عافین عن الناس سے ہو سکتی ہے، یغفرون سے ہو سکتی ہے۔ تو قرآن نے ہمیں کیا سکھایا اور پسندیدہ چیز کیا ہے؟ کام ڈاؤن۔ اور کام ڈاؤن انسان ہو نہیں سکتا جب تک کہ معاف نہ کرے۔ اور جہاں تک ضرورت کے تحت اس کو ایکسپریس کرنے کا تعلق ہے تو اس پر انشاءاللہ آگے بات ہوگی۔ اور یہ جو آیت ہے والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، تو اس کے بارے میں ابن عباس کا کہنا ہے، اور ابن عباس مفسر قرآن ہے، ان سے پوچھا گیا کہ اس کا کیا مطلب ہے والکاظمین الغیظ، تو انہوں نے کہا کہ غصہ دلانے والی بات پر جواب نہ دینا جبکہ انسان اس پہ قادر ہو۔ کاظمین الغیظ کیا ہے؟ کہ غصہ دلانے والی بات پر انسان ویسا ہی جواب نہ دے جبکہ وہ دے سکتا ہو۔ مثلا ایک شخص نے گالی دی اور دوسرا جواب دے سکتا لیکن وہ گالی کے جواب میں گالی نہیں دیتا، تو یہ ہے دراصل کاظمین الغیظ ہونے کا رویہ۔ حدیث ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لیس الشدید بالسرعۃ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب، رواہ البخاری کتاب الادب۔ پڑھیے عربی۔ لیس
ليس الشديد نہیں ہے بہادر. شدید کا لفظ جس کی جمع شداد ہے آپ قرآن مجید میں پڑھ چکے ہیں. کہاں پڑھا تھا؟ جہنم کے فرشتوں کے بارے میں پڑھا تھا کہ علیہا ملائکت غلاظ شداد, وہ شدید کی جمع ہے. شدید کے کئی ایک معنی ہوتے ہیں. شدید کا معنی ہوتا ہے بہادر, بلند, قوی, مضبوط. اور شیر کے لیے بھی یہ لفظ آتا ہے, شیر, لائن. لیس شدید نہیں ہے بہادر, کیونکہ شیر بہادری کی علامت ہے نا. بسرعتی, سرعہ کا لفظ قرآن مجید میں سرعہ کے معنوں میں آتا ہے. جہاں پر قوم عاد کی عذاب کا ذکر ہوا وہاں آتا ہے فطر القوم فیہا سرعا کأنہم اعجاز نخل خاویہ. تو سرعا کہتے ہیں پچھاڑنے کو. جب کشتی ہوتی ہے تو دو پہلوان جو ہوتے ہیں آپس میں لڑتے ہیں تو ایک جو ہے وہ دوسرے کو مغلوب کر لیتا ہے, گرا دیتا ہے. تو جس کو پچھاڑا جائے اس کو سرعا کہتے ہیں. سرعا کون ہوتا ہے؟ جس کو لوگ پچھاڑ دیں, یعنی گرا دیں, مغلوب کر دیں. لیس شدید نہیں ہے بہادر بسرعتی, بوجہ پچھاڑے جانے کے, یعنی اس کے مقابلے میں, بمقابلے کے لیے آ رہا ہے. یعنی بہادر وہ نہیں جو پچھڑے ہوئے شخص کے مقابلے میں کامیاب ہو, یہ معنی بنتا ہے. انما الشدید بے شک بہادر الذی, وہ شخص ہے, یملک, جو مالک ہوتا ہے یا اختیار رکھتا ہے یا قابو پاتا ہے, نفسہ, اپنے نفس پر, عند الغضب, غصے کے وقت. پہلوان وہ نہیں جو کشتی لڑنے میں غالب ہو جائے, بلکہ اصلی پہلوان وہ ہے جو غصے کی حالت میں اپنے آپ پر قابو پائے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نزدیک اصل طاقتور وہ ہے کہ جو بھلے جسمانی طاقت میں زیادہ نہ بھی ہو لیکن اس کو سیلف کنٹرول جیسی نعمت ملی ہو, جو اپنے آپ کو کنٹرول کر سکے. اور کب؟ جب شدید غصے میں ہو, یعنی غصے میں کوئی ایسی بات نہ کہے جو اللہ کو ناراض کر دے, حد سے نہ بڑھے, ظلم اور زیادتی کا رویہ اختیار نہ کرے. بہادری ایک بہت ہی عمدہ خوبی ہے کسی بھی انسان کے اندر. یعنی بریو ہونا ایک بہت ہی پلس پوائنٹ ہے. بزدلی پسندیدہ نہیں, بہادری پسندیدہ ہے. لیکن ہم عام طور پر بہادری کا معنی غلط لیتے ہیں. ہم کس کو بہادر سمجھتے ہیں, کس کو کانفیڈنٹ سمجھتے ہیں؟ جو انتہائی بدتمیز ہو اور جو انتہائی بد زبان ہو, وہ کہتے ہیں یہ شخص بہت بولڈ ہے. بولڈ کس کو کہتے ہیں؟ ایسے ہی کو کہتے ہیں نا, آؤٹ اسپوکن. ہر جگہ, ہر سچویشن میں, ہر طریقے سے جو اس کے دل میں آئے وہ ہر ایک کو سنانا جانتا ہو, ہم کہتے ہیں یہ بہت بولڈ ہے, جو بہت اگریسو ہو. لیکن اسلام میں ایسا شخص بہادر نہیں, ایسا شخص طاقتور نہیں, کیونکہ اسے اپنے آپ پر کنٹرول ہی نہیں. عام طور پر گاؤں وغیرہ میں کشتی کے مقابلے ہوتے ہیں, لیکن ریسلنگ کا اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچ لیں, کہ کبھی آپ نے ریسلنگ دیکھی ہوگی ٹیلی ویژن پر, یا وہاں آس پاس لوگوں کے ہجوم دیکھے ہوں گے, یا آپ کے گھر والوں میں سے کسی کو اس کا کریز ہوگا, تو اس میں آپ دیکھیے کہ آپ کو کیا ملتا ہے. دو لوگ ریسلنگ کر رہے ہیں, دو لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مار کٹائی کر رہے ہیں, اور اس کے لیے پتہ نہیں کب سے تیاری کر رہے ہوتے ہیں, اور اپنے جسم اتنے پالے ہوئے ہوتے ہیں, اور اتنی طاقت بنائی ہوئی ہوتی ہے, اور پتہ نہیں کیا کچھ کھاتے ہیں اور کیا کیا ایکسرسائزز کرتے ہیں اتنی طاقت لانے کے لیے, اور پھر پوری دنیا کو اپنی طرف متوجہ کر لیتے ہیں لڑ لڑ کر. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے, یعنی شاید ہی کسی گیم کے لیے لوگ اتنے ایکسائٹیڈ ہوتے ہوں جتنے ریسلنگ دیکھ کر. اور ایک شور ہنگامہ ہوتا ہے مسلسل, کیونکہ اس سے ایک خاص قسم کی ایکسائٹمنٹ ہوتی, ایک طاقت کا اظہار ہوتا ہے. اور یہ ایک ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ جو دوسروں کو متوجہ کرتی. بہادری شہرت حاصل کرنے کا ایک بہت زبردست ذریعہ ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے ریاکاروں میں سے شہید کو لایا جائے گا, اور اس سے پوچھا جائے گا کہ یہ تم سب کیا کرتے رہے. تو اس کے اندر کی چھپی ہوئی نیت کیا تھی؟ کہ لوگ مجھے بہادر کہیں. تو بہادر ہونا, بہادر کہلوانا اور بہادر مانا جانا, یہ ایک بہت ہی پسندیدہ چیز ہے. وہ نیت کا ایک الگ مسئلہ ہے. تو بزدلی کے مقابلے میں بہادری پسندیدہ ہے,
लेकिन असल बहादुरी किसी दूसरे पे काबू पाना नहीं, असल बहादुरी खुद पे काबू पाना है, अपने ऊपर काबू पाना है। ये कुव्वत सिर्फ उसी को मिल सकती है जिसके अंदर खुदा का खौफ हो, जो अल्लाह की खातिर अपने गुस्से को रोक ले और कंट्रोल कर ले। अगली हदीस, अन इब्ने उमर कला قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من جرعة أعظم أجرا عند الله من جرعة غيظ كظمها عبد ابتغاء وجه الله رواه ابن ماجه كتاب الزهد عن ابن عمر ابن عمر رضي الله عنه سے روایت ہے قال کہتے ہیں قال رسول الله صلى الله عليه وسلم کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا ما من نہیں کوئی जुरातिन कोई घोंट अअज़म ज्यादा अजीम ज्यादा बड़ा अजरन अजर में इंद अल्लाही अल्लाह के नजदीक अल्लाह के हां मिन जुरात गैज़न गुस्से के घोंट से कज़महा पी जाता है उसको अब्दुन एक बंदा इब्तिगा चाहने के लिए वजहिल्ला अल्लाह की रजा ما من جرعة أعظم أجرا عند الله من جرعة غيظ كظمها عبد ابتغاء وجه الله سيدنا ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بندے نے اللہ تعالیٰ کے نزدیک غصے کے گھونٹ سے بڑھ کر کوئی گھونٹ نہیں پیا جس کو وہ اللہ تعالیٰ کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے پی جاتا ہے۔ اب دیکھیے کہ ہم بہت سی چیزیں کھاتے بھی ہیں اور پیتے بھی ہیں، मकसद क्या होता है? कभी कुछ हम अपनी मर्जी से खाते पीते हैं, कभी हम किसी की फरमाइश पे कुछ खा लेते हैं, नहीं भी दिल चाह रहा होता तो किसी की खुशी के लिए खा लेते हैं या पी लेते हैं, कभी हम किसी बीमारी के इलाज के लिए कोई कड़वी दवा भी पी लेते हैं। ये सब चीजें वक्ती फायदे की हैं, किसी में नफ्स की खुशी, अपने दिल की खुशी, किसी में दूसरे की खुशी, किसी में सेहत की जरूरत या सेहत की तलब, लेकिन एक घोंट इंसान अल्लाह की खातिर पीता है जिसके पीने में अल्लाह की रजा हासिल होती है, और वो घोंट गुस्से का घोंट है। और आपने देखा होगा कि गुस्से के वक्त खास तौर पर जो जज्बात कंट्रोल किए जाते हैं वो बिल्कुल उससे मुशाबे होते हैं, जैसे कोई इंसान चीज निगल रहा हो, एक निगलने की कैफियत महसूस होती। इसीलिए आप देखिए कि ये जो गुस्सा का लफ्ज है इसका लफ्ज माना होता है गले में अटकना किसी चीज का। وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ سورت المزمل میں آتا ہے، حلق میں پھنسنے والا کھانا جہنمیوں کے لیے جو ہوگا، اندر نہیں نگل سکیں گے، اس کو تکلیف دے ہوگا اس کا نگلنا۔ تو غصے میں انسان کا دل کیا چاہتا ہے کہ جو اس کے دل میں ہے اسے کیا کرے، باہر نکال دے، یعنی ایکسپریس کرے اور کسی بھی طرح اس کو بس بتا دے دوسرے کو۔ اب بعض اوقات इंसान का ऐसी बातें करना उसके लिए ज्यादा नुकसान का सबब बन जाता है। पहले अगर कम नुकसान था तो गुस्से के इजहार के बाद ज्यादा नुकसान हो जाएगा। और उमूमी तौर पर जो लोग इस मामले में समझदार नहीं होते वो कभी भी अच्छे रिलेशनशिप नहीं रख सकते। गुस्सा कंट्रोल करना अच्छे रिलेशनशिप के लिए बेहद जरूरी है। जब भी आपका लोगों के साथ मामला होगा तो लोगों की बहुत सी बातें आपको नापसंद हो सकती हैं, आपको बुरी लग सकती हैं, आपको ऑफेंड कर सकती हैं। ऐसे मौके पर बाज लोग अपना राइट समझते हैं, हक समझते हैं कि अगर दूसरे ने ऐसा किया तो मेरे पास भी हक है कि मैं भी अपना माफी जमीर बयान करूं, जो मेरे दिल में है फिर मैं भी। और आमतौर पर आपने देखा होगा जवाबी इजहार अमूमन हद के अंदर नहीं होता, इंसाफ पर मबनी नहीं होता, क्योंकि गुस्सा उस वक्त तक ठंडा नहीं होता जब तक इंसान फिर ज्यादती करने वालों में शामिल ना हो जाए। तो इसलिए अफजल क्या है कि इंसान उसे पी जाए। वल्काज़िमीन अल-गैज़, जब जवाब दे सकता हो किसी की बात का तो वहां खामोशी इख्तियार कर ले और जवाब न दे। तो ऐसा रवैया अल्लाह के नजदीक इंतहाई पसंदीदा रवैया है। यानी बाज़ुकात आप वाकई फिजिकली महसूस भी करेंगे कि जैसे कुछ चीज स्वेलो कर रहे हैं आप, अगरचे वो एहसासात से ताल्लुक है लेकिन आपकी बॉडी भी उसमें इन्वॉल्व हो जाती है। यानी जैसे वो एक पहेली बुझवाई जाती है ना कि वो कौन सी चीज है जो हराम है लेकिन उसके पीने में सवाब है,
तो वो गुस्से का घोट है। अगली हदीस, अन सहल इब्न मुआज़ अन अबीही अन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कला मन कज़म गैज़न वहु क़ादिर अला अन युनफिज़हु दआहु अल्लाह यौम अल-क़ियामत अला रुऊस अल-खलाइक हत्ता युखय्यिरहु मिन अय्य अल-हूर अल-ऐन शाअ। रवाहु अबी दाऊद, किताब अल-अदब। अन सहल इब्न मुआज़ सहल बिन मुआज़ रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, अन अबीही वो अपने वालिद से रिवायत करते हैं, अन्न रसूलल्लाह बेशक रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काला फरमाया, मन कज़मा जिसने निगल लिया, गैज़न गुस्से को, वह हुआ कादिरुन हालांकि वो कादिर है, अला इस बात पर, अन युनफिज़हु कि वो उसको नाफिज कर ले यानी उसे निकाल ले, दआहुल्लाहु बुलाएगा उसको अल्लाह, दावत देगा उसको अल्लाह, इनवाइट करेगा उसको अल्लाह, यौमल क़ियामत क़ियामत के दिन, कहाँ, अला रुऊसिल खलाइक मखलूक के सरों पर यानी मखलूक के सामने, सारी मखलूक के सामने उसको बुलाएगा। जैसे आमतौर पर कोई गेम होती है ना, वो जो विक्ट्री स्टैंड पर लोगों को खड़ा करना होता है तो अनाउंसमेंट्स होती हैं, तो ऐसे लोग पूरी मखलूक जो उस वक्त इकट्ठी होती है उसके सामने आके बहुत सीना तान कर खड़े होते हैं कि हम कामयाब हैं। तो क़यामत के दिन भी इतनी मखलूक में से अल्लाह सुबहान तआला उन लोगों को पुकारेगा और उनको बुला के सब के सामने लाएगा कि ये हैं गुस्सा पीने वाले, और फिर उसे क्या कहेगा, हत्ता युखय्यिरहु यहाँ तक के उसको इख्तियार देगा पसंद करने का। युखय्यिर का माना खय्यरा युखय्यिरु तख्यीर, कहाँ पढ़ा था आपने सूरत अल-अहज़ाब में, वो इसी रूट से है लेकिन माना जरा फर्क है। आयत तख्यीर कौन सी है, जब अज़वाज मुतहरात को इख्तियार दिया गया था कि पसंद कर लो अल्लाह रसूल और आखिरत का घर या फिर दुनिया की जीनत, तो वो आयत आयत तख़ीर कहलाती। तो तख़ीर होता है किसी को पसंद करने के लिए इख्तियार देना। क्या माना है तख़ीर का, किसी को पसंद करने के लिए इख्तियार देना, चॉइस देना कि आप जो चाहें पसंद कर लें। मिन अय्यल हूरिल ईन, कोई भी हूर ईन, शाह जो वो चाहे, क्योंकि एक मर्द के लिए सबसे ज्यादा जिस चीज में अट्रैक्शन है वो क्या है, औरत। कुरान मजीद में आता है ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बु शहवाति, तो नंबर वन किसका जिक्र आता है, मिनन निसाई والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة, तो स्टेप बाय स्टेप बाकी चीजें भी आती हैं। तो यहां पर एक तरह से शौक दिलाया जा रहा है कि जो शख्स अपने गुस्से पर कंट्रोल करने पर कादिर है तो क़यामत के दिन उसको इतना बड़ा रिवॉर्ड मिलेगा। और खास तौर पर मर्दों ही का इनाम क्यों बताया गया और मर्दों ही का जिक्र क्यों बताया गया, क्योंकि औरत की निस्बत मर्द को इख्तियार ज्यादा होता है गुस्सा जाहिर करने का भी। बल्कि आमतौर पर क्या समझा जाता है, यानी वो मर्द ही नहीं जिसमें गुस्सा ना हो या वो गुस्से का इजहार ना करे। अक्सर मर्द जब बहुत ज्यादा गुस्से का इजहार करते हैं या बहुत घरों में फसाद की कैफियत पैदा हो जाती है तो बड़े क्या समझाते हैं, मसलन नई नई शादी होती है लड़कियों की, वो पहले बाप भाई देखे होते हैं जो सब लाड कर रहे होते हैं, उसके बाद जब शौहर से वास्ता पड़ता है तो अब जाहिर है कि वो भी अभी लाओबाला नौजवान है, तो अमूमन क्या होता है वो छोटी छोटी बात पर गुस्सा कर जाता है। तो फिर माएं क्या कहती, सब्र करो लड़के ऐसे ही होते हैं, लड़के ऐसे ही होते हैं, एक हकीकत है ये। तो उसमें फिर क्या होता है कि अमूमन औरतों को क्या कहते हैं, अच्छा थोड़ा और सब्र करो, ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। तो इसका यह मतलब नहीं कि औरत को गुस्सा नहीं आता, लेकिन औरत को आता है मगर बाज़ोकत वो इजहार पर कादिर नहीं होती, बाज़ोकत वो उस तरह बयान नहीं कर सकती या एक्सप्रेस नहीं कर सकती। आमतौर पर औरत का गुस्सा रोने धोने में या बाज़ोकत चीखने चिल्लाने में थोड़ा सा निकलता है, लेकिन या बच्चों तो बड़े का छोटे पे कम दर्जे का गुस्सा होता है बनिस्बत गदब के। तो ऐसी सूरत में यहाँ पर यानी कि ये सवाल आपके जहन में भी आया होगा कि मर्द ही का सवाब यहाँ क्यों बताया गया, क्योंकि हम भी तो बहुत गुस्सा पीते हैं। तो ये है कि अल्लाह ताला अदल इंसाफ करने वाले हैं,
और ऐसा नहीं कि औरतों का दर्जा कम है या औरतों को कोई रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। इन्नमा युवफ्फा साबिरून अजरहुम बिगैर हिसाब, अल्लाह से बढ़कर अदल करने वाला कोई नहीं, लेकिन एक सिचुएशन बता दी जाती है ना, या आमतौर पर जैसे कोई बहुत सारी चीजों में से एक चीज को चुनकर उसकी मिसाल दे दी जाती, तो इस रेफरेंस में ये बात हुई। औरत में सब्र भी निस्बतन ज्यादा होता है, औरत बाज़ वक़्त मजबूर भी होती है, तो मर्द जो है उसको मजबूरी कोई नहीं होती, वो अगर कंट्रोल करता है तो अपनी चॉइस से करता है, वरना कोई और उसको रोकने वाला अमूमन नहीं होता। बाय नेचर भी मर्द और औरत का चूंकि रोल फर्क है, चूंकि मर्दों के लिए चैलेंजेस बाहर के बहुत ज्यादा हैं, तो उनसे जो रोल एक्सपेक्टेड है वो मुख्तलिफ है औरतों की निस्बत। ये कहती है कि एक बच्ची जो खुद खामोश तबा थी तो शोहर बहुत गुस्सा करता था, तो उन्होंने उसको बताया कि तुम लाहौल वला कुव्वत इल्ला बिल्ला पढ़ो, और जिन्हें जब भी वो गुस्सा करे, तो उन्होंने किया और उसका फायदा हुआ, क्योंकि गुस्सा शैतान की तरफ से होता है। तो इंशाल्लाह आगे इस पर भी मजीद बात होगी कि गुस्सा कैसे आता है। अगली हदीस, अन इब्न अब्बास अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु قال علموا ويسروا ولا تعسروا واذا غضب احدكم فليسكت رواه احمد مسند ابن عباس عن ابن عباس ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں انه قال کہ آپ نے فرمایا علمو تعلیم دو ویسرو اور آسانی پیدا کرو ولا تعسرو اور مشکل نہ بناؤ واذا غضب احدکم اور جب تم میں سے کوئی غضبناک ہو کس پر طالب علموں پر فلیسکت تو چاہیے کہ خاموش ہو جائے اسے مسند احمد نے روایت کیا ہے عن ابن عباس عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال علموا ویسروا ولا تعسروا واذا غضب احدکم فلیسکت عربی پڑھیے سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سکھاؤ اور آسانی کرو اور مشکل مت کرو اور جب تم میں سے کسی کو غصہ آ جائے تو اسے چاہیے کہ خاموش رہے ایک اور روایت بھی اس سے ملتی جلتی ہے ابو موسیٰ اشعری کی وہ بھی متفق علیہ روایت ہے جو بخاری اور مسلم میں آتی ہے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا بعث احدا من اصحابہ فی بعد امرہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے ساتھیوں کو کسی کام کے لیے بھیجا کرتے تھے قالا تو کیا فرماتے بشرو خوشخبری دیا کرو ولا تنفرو اور نفرت نہ دلاؤ لوگوں کو بھگاؤ مت ویسرو اور آسانی پیدا کرو ولا تعسرو اور مشکل پیدا نہ کرو تو یہاں تعلیم دینے کا طریقہ بتایا گیا ہے کہ جو بھی چیز سکھائی جائے وہ مشکل سے مشکل بھی ہو تو اس کو کس طرح بتایا جائے آسان کر کے بعض معلمین کی عادت ہوتی کہ آسان چیزوں کو بھی مشکل کر دیتے ہیں کیوں کیونکہ ان کا اپنا لیول بڑا ہوتا ہے زیادہ ہوتا ہے تو پھر وہ اپنے لیول کے مطابق بات کرتے ہیں اور اس بات کا خیال نہیں رکھتے کہ جو سیکھنے والے ہیں ان کا لیول کیا ہے تو یہاں پر حکمت بتائی جا رہی ہے کہ یسرو اس کو آسان بنا کے پیش کرو کیونکہ اس کے بغیر تو پھر سیکھنے والا سیکھ نہیں سکے گا ولا تعسرو اور مشکل نہ کرو یعنی ایسی زبان نہیں بولنی چاہیے استاد کو کہ جو آدھی باتیں کسی کو سمجھ ہی نہ آئیں بعض لوگ کہتے ہیں بہت فلاوری لینگویج بولتے ہیں محاورے یا ایسے ضرب المثل بہت تو بعضوں کا تو دوسروں کو سمجھ نہیں آتے یا یہ ہے کہ لینگویج کا کوئی اور بیریئر یا وجہ ہو سکتی ہے تو اس صورت میں کیا ہے کہ آسانی کرو مشکل نہ کرو اور بعض وقت کیا ہوتا ہے استاد ایک بات ایک بار دو بار تین بار سمجھاتا ہے اور پھر پوچھتا ہے کہ سمجھ آئی اور شاگرد کہتا ہے نہیں آئی تو پھر کیا ہوتا ہے غصہ آ جاتا ہے کہ کیوں نہیں سمجھ آ رہی ایک نیچرل سی بات ہے نا تھوڑا سا یاد کر لیجئے کہ آپ گھر میں بچوں کو کیسے پڑھاتے ہیں
यानी अगर बच्चे बड़े भी हो गए तो थोड़ा पीछे चले जाएं कि बचपन में आप जब बच्चों को पढ़ाते थे, या आजकल भी अगर आप कुछ बच्चों को तालीम देते हैं, तो उस मौके पर आपका रवैया क्या होता है। खुसूसन आप देखिए कि जो दीनी तबका है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी सुन्नत को भूले हुए है, यानी दुनियावी तालीम के लिए आपको अच्छे से अच्छे उस्ताद मिल जाएंगे, लेकिन जो ही दीनी तालीम की बात आती है, कुरान मजीद की तालीम और उससे आगे बढ़कर हिफ्स की तालीम, तो उसमें तो क्या समझा जाता है कि मारने के बगैर हिफ्स हो ही नहीं सकता। यानी ये एक इसको इतना मान लिया गया है एक फार्मूले के तौर पर कि बस यही इलाज है। तो इस मौजू पे आप सब सोचिए, क्योंकि आप भी मुअल्लिम बनने जा रहे हैं तो क्या रवैया अख्तियार करेंगे, क्योंकि सिखाना एक मुश्किल काम है, मुश्किल मरहला है, मुश्किल तजुर्बा है, और इंसान एक ऐसी पोजीशन पर भी होता है कि दूसरे आपके जरूरतमंद होते हैं, तो उसमें फिर बहुत डर होता है इस बात का कि कहीं आपके अंदर कोई ऐसी चीज ना आए कि आप कादिर हो, क्योंकि कादिर होता है ना उस्ताद शागिर्द के ऊपर, तो उस कुदरत से गलत फायदा उठाकर आप दूसरे को तकलीफ दें या उसको बुरा भला कहें या नाजायज किस्म का डांटें। तो ऐसी सूरत में क्या करना चाहिए, वइदा गदब अहदुकुम फलयस्कुत, खामोश हो जाना चाहिए। और दूसरी हदीस में क्या आता है, बशिरु, खुशखबरियां देते रहो, यानी मुश्किल से मुश्किल काम में आसानी के अलावा गुड न्यूज सुनाते रहो। जब आप ये सीख लेंगे ना, फिर ये होगा, फिर वो होगा, तो उससे क्या है, एक हौसला बढ़ता रहता है। मुराद इससे कि इनकरेज करते रहो, वला तो नफिरु, नफरत ना दिलाओ, कि दीन के इल्म से और दीन से लोगों को नफरत ना हो। असल में हम अपनी गलतियों को मानने के बजाय जस्टिफाई करने लगते हैं, और ये इसी वजह से इसलाह नहीं हो पाती। जिसको मोहब्बत मिली नहीं होती उसे देनी भी नहीं आती, सुन्नत की खिलाफ वर्जी है ये भी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी मार के नहीं सिखाया या बहुत डांट डपट के नहीं सिखाया, ये नाराजगी का इजहार या गुस्से का इजहार किया है मगर खामोशी के साथ। और फिर एक और चीज इसमें यह भी आती है कि अक्सर माँ बाप बच्चों को इसी तरह छोटे छोटे टारगेट देते रहते हैं, अच्छा ये हो जाएगा तो ये इनाम मिलेगा, ये होगा तो ऐसा होगा, और करते करते फिर उन चीजों के वादी हो जाते हैं। अन अनस कला लम यकुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाहिशन वला लआनन वला सबाबन कान यकूलु इंदल मअतबति मा लहु तरिब जबीनु, रवाहुल बुखारी किताबुल अदब। अन अनस, अनस रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, काला कहते हैं, लम यकुन, न थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाहिशन फहशगो वला लआनन और ना बहुत ज्यादा लानत करने वाले, वला सबाबन और ना गालियां देने वाले, कान यकूलू आप कहा करते थे, इंदल मातबति इताब के वक्त, गजब के वक्त, इताब किसको कहते हैं, सरजनिश यानी डांट के वक्त, मालहू क्या है इसको, तरिब जबीनो इसकी पेशानी में खाक लगे, इसकी पेशानी खाक आलूद हो, यानी इसके माथे पे मट्टी लगे, और माथे पे मट्टी कब लगती, जब आप सजदा करते हैं। अन अनस क़ाला लम यकुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाहिशन वला लआनन वला सबाबन कान यकूलु इंदल मअतबति मालहू तरिब जबीनो। अरबी पढ़िए, रवाहुल बुखारी किताबुल अदबी। सैयदना अनस रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फोहश गो न थे, न आप लानत मुलामत करने वाले थे और न गालियां देते थे, आपको बहुत गुस्सा आया तो सिर्फ इतना कह देते, इसे क्या हो गया है, इसकी पेशानी में खाक लगे या इसकी पेशानी खाक आलूद हो। तो इससे पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्से का इजहार किस तरह किया करते थे, यानी अल्फाज कैसे होते थे, कि उन अल्फाज में भी छुपी हुई दुआ होती थी, बददुआ नहीं। जैसे माए आमतौर पर बच्चों को कहती हैं, तेरा बेड़ा तर जाए, बेड़ा कहते हैं कश्ती को, यानी
तर जाएगा मतलब तैर जाएगा, गर्क ना, और बाज कहती है तेरा बेड़ा गर्क हो, तो गर्क हो बद्दुआ है। और दूसरा क्या है, तर जाए यानी तैर जाए ऊपर यानी डूबे नहीं, वो भी एक तरह से यानी बद्दुआ नहीं है, ये एक तरह से दुआ ही है, यानी तुम अल्लाह के आगे झुक जाओ, उसके फर्मा बरदार हो जाओ। बाजों के ऊपर नाक खाक आलूद होने का भी है, तो सजदा उस वक्त तक होता नहीं जब तक नाक ना लगे जमीन पे, क्योंकि गुस्से का इजहार, जैसे पहले भी कहा ना कि गुस्सा बजा भी होता है, आना भी चाहिए, इजहार भी जरूरी होता है, लेकिन सीखने की बात यह है कि किस तरह इजहार हो, किन अल्फाज में हो, अल्फाज की सिलेक्शन क्या हो। अब ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज की सिलेक्शन है, तो इसमें सिर्फ अल्टरनेट बिहेवियर की जरूरत है, अल्फाज तब्दील कर लें, अंदाज थोड़ा फर्म हो। अगली हदीस है, अन अबी ज़र क़ाला इन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला लना इज़ा ग़दब अहदुकुम व हुवा क़ाइम फलयजलिस फ़इन ज़हब अन्हु अल-ग़दब व इल्ला फलयस्तजिअ। अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, इन रसूल अल्लाह के बेशक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ाला लना हमसे फरमाया, इज़ा ग़दब जब गजबनाक हो, अहदुकुम तुम में से कोई एक, वह हुआ क़ाइमुन और वो खड़ा हो, फलयजलिस तो चाहिए कि बैठ जाए, फ़इन ज़हब अन्हुल ग़दब फिर जब उससे गजब चला जाए, गुस्सा दूर हो जाए तो ठीक है, यानी बैठने से काम हो जाए तो ठीक, वह इल्ला और अगर नहीं तो फलयस्तजिअ चाहिए कि लेट जाए। عن ابي ذر قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لنا اذا غضب احدكم وهو قائم فليجلس فان ذهب عنه الغضب والا فليستجع رواه ابي داود كتاب الادب। इस जुमले में वाह है, ये कौन सी है, हालिया है, यानी इस हाल में कि वो खड़ा, यानी खड़े होने की हालत में गुस्सा आए तो फिर क्या करे, फलयजलिस। बात यह है कि गुस्सा तो आएगा, ऐसी सूरत में फिर क्या है, इंसान उस पर कंट्रोल करे, कोई दूसरा तरीका इख्तियार करे, यानी एक्सप्रेस करे लेकिन अल्टरनेट तरीके से, और वो क्या है, खड़ा है तो बैठ जाए, पोजीशन तब्दील कर ले, अगर गुस्सा चला जाए तो ठीक, वरना क्या करे, मजीद तब्दीली करे और वो लेट जाए। बात यह है कि इंसान पहले दर्जे पर कोशिश करे कि उसको गुस्सा ना आए, लेकिन अगर आ जाए तो फिर उसका इजहार ऐसे तरीके से हो कि जिससे मजीद गुस्सा ना बढ़े, ना अपना ना दूसरे का, और उसके लिए कई एक स्ट्रेटजीज बताई गई हैं, जिनमें से एक क्या है कि इंसान हालत की तब्दीली करे। इसके अलावा इंसान को वजू करने का तरीका भी सिखाया गया है। बात यह है कि गुस्सा शैतान की तरफ से है, यानी एक बात यह भी याद रखिए कि इंसान को शैतान मुख्तलिफ तरह से उकसाहटें दिलाता रहता है, जिसको हम अजात शयातीन कहते हैं, वो इम्मा यन्ज़गन्नक मिनश शैतान नज़्ग़ुन फस्तईज़ बिल्लाह। शैतान का काम यह है कि इंसान को हर दम उकसाता रहे, उसके अंदर वसवसे डाले, उसकी थिंकिंग को नेगेटिव करे, उसके अंदर मायूसी फैलाए, उसको परेशान करे, खौफजदा करे। ये सारी कैफियत क्या है, दरअसल शैतानी, और इनमें से टॉप पर क्या है, गजबनाक होना, यानी ऐसे ख्यालात दिल में पैदा करना कि इंसान गुस्से में आ जाए। इसके बारे में हदीस में आता है, इत्तकु मिनल गजब फइन्नहु जुमरतुन तुकदु फी कल्ब इब्न आदम। गुस्से से बचो क्योंकि गुस्सा एक चिंगारी है। गुस्सा क्या है, चिंगारी, चिंगारी किसको कहते हैं, स्पार्क है। तू कदू जो जलाई जाती है, सुलगाई जाती है, फी कल्ब इब्न आदम, इब्न आदम के दिल में। अलम तरो क्या तुम देखते नहीं हो, इला इंतफाक औदाजी ही कि उसकी रगे भूल जाती है, और जुमरत आईनी ही और उसकी आंखें सुर्ख हो जाती हैं। तो ऐसी सूरत में जब इंसान गजबनाक हो रहा हो तो फिर वो क्या करे, वुजू कर ले,
क्योंकि गुस्सा शैतान की तरफ से, और शैतान किससे बना है? आग से। तो वो इंसान के दिल में आग लगाता है, दिल में चिंगारी सुलगाता है, बीज डालता है गुस्से का, और फिर उसको भड़का देता है, और उससे इंसान आपे से बाहर हो जाता है। तो उसका इलाज क्या बताया गया? वजू करना। अगर उससे भी ज्यादा हो तो इंसान नहा भी सकता है, पानी पी भी सकता है, और ये भी हेल्प करता है। इसके अलावा ये भी है कि दुआ करनी चाहिए इंसान को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगा करते थे, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन हमज़ात शयातीन। कुरान मजीद में भी आता है, रब्बी औज़ु बिका मिन हमज़ात शयातीन व औज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्ख़िही। तो शैतान तो हमेशा इब्ने आदम के पीछे पड़ा रहता है, उसका दुश्मन है, और उसको इरिटेट करता रहता है। किसी न किसी बात पर आप गुस्से में रहते हैं, तो उससे क्या है फिर? इंसान अल्लाह से खास दुआ करे ताकि शैतान को मौका ना मिले। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और दुआ भी मांगते थे, व अस्अलुका कलिमतल हक्क फिर रिदा वल गदब, कि ऐ अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ इस बात का कि हर हाल में मैं हक बात कहूँ, खा मैं गुस्से में हूँ, खा मैं रजामंदी की हालत में हूँ। इसी तरह आप देखिए कि गुस्से का इजहार इंसान इस तरह भी कर सकता है कि फौरी तौर पर रिएक्शन जाहिर करने की बजाय थोड़ा सा रुक जाए और बेहतर सोल्यूशन ढूंढे। आप जब भी गुस्से का इजहार कर चुके और उसके नतायज हौलनाक हों तो फिर जरूर बैठकर सोचें कि इसका बेहतर तरीका क्या हो सकता था। मसलन किसी ने आपको गुस्सा दिलाया, आप गुस्से में आ गए और आपने गुस्से में कुछ ऐसी बातें कही कि फिर उस पर आप बहुत देर तक नादिम होते रहे और मामला इतना बिगड़ा कि जिस बात पे गुस्सा किया था वो भी हल नहीं हुई और पहले से भी काम खराब हो गया। क्योंकि इंसान ये समझता ना ताकत के इजहार से वो फौरन अपना मसला हल कर लेगा, हालांकि ये उसकी भूल होती है। वक्ती तौर पे तो आप दूसरे को चुप करा सकते हैं, मगर उससे दूसरे का दिल नहीं बदला जा सकता। अकल अल्लाह ने उसको दी है, तो ऐसी सूरत में फिर इंसान गौर करे, सोचे और अल्टरनेट रास्ता तलाश करे कि इसकी बजाय क्या तरीका ऐसा हो सकता है कि जिसको इख्तियार करने से मसला हल हो। मसलन कुछ लोगों को तो आप अवॉइड कर सकते हैं जो आपको गुस्सा दिलाते हैं, लेकिन कुछ लोगों के साथ आपको रहना होता है, मसलन हस्बैंड एंड वाइफ। अब दोनों बहुत अच्छे हैं, लेकिन बाज़ वक़्त क्या होता है, छोटी छोटी बातें एक दूसरे की इरिटेट कर रही होती क्योंकि आदत मुख्तलिफ होती, एंड दिस इज वेरी नेचुरल। अच्छा, बाज लोग इतने ओवर सेंसिटिव होते हैं कि वो इन छोटी बातों को एक बहुत बड़ा हवा बना लेते हैं और उसकी बिना पर वो अपनी जिंदगी अजीरन कर लेते हैं। अब क्या है कि हर वक्त गुस्से में मुंह बना हुआ है और एक दूसरे को शेर की आंखों से देख रहे हैं और एक घर में दहशत फैलाई हुई है और बच्चे भी उससे मुतासर हो रहे हैं और एक अनकम्फर्टेबल फीलिंग एक महाजर आई और उसमें बेचारे बच्चे जो हैं वो मुसीबत का शिकार हैं। वो कभी उसको देखते हैं, कभी उसको देखते हैं, लेकिन वो समझ नहीं आती कि किसको वो हक पे कहें और किसे ना हक साबित करें। तो ऐसी सूरत में इंसान सिर्फ खुद मुतासिर नहीं होता बल्कि उसके साथ अपने सारे माहौल को भी मुसीबत में मुबतला कर देता है। ऐसी में नोट करते जाएं क्या क्या चीजें आपको दूसरे की बुरी लगती। पहले तो आप लिख लें, मुझे ये बुरा लगता है, ये लगता है, ये लगता है, ये लगता है। मसलन जहां पर कारपेट नहीं बिछे होते तो बाज़ लोगों का चलना ऐसा होता है कि उससे दूसरे को तकलीफ होती। बाज़ लोगों की आवाज इतनी लाउड होती है कि उससे दूसरे इरिटेट होते। बाज़ लोग और कुछ ऐसी हरकतें करते हैं कि जिससे दूसरों को तकलीफ होती है और उनके कामों में खलल आता है या उनकी रूटीन डिस्टर्ब होती है, या बोलने का स्टाइल ऐसा हो सकता है, या खाने का किसी का स्टाइल ऐसा हो सकता है, कोई और चीज हो सकती है कि जो दूसरे को अजियत में मुबतला करती। उन सारी चीजों को नोट कर लें और फिर आप देखें कि वो कौन सा मौका है कि जिसमें आप बहुत आसान तरीके से दूसरे से रिक्वेस्ट कर सकते हैं और उसको अल्टरनेट दे सकते हैं कि अगर इसकी बजाय ये कर लिया जाए, इसकी बजाय ये कर लिया जाए, तो उस सूरत में बेहतरी के चांसेस ज्यादा है बनिस्बत इसके कि ईच एंड एवरी टाइम आप एक नेगेटिव रिएक्शन करें और फिर एक की दो, दो की तीन और फिर एक जंग की सूरत पैदा हो जाए।
और उससे फिर एक लंबा अरसा एक मुश्किल में गुजरे, और फिर उसमें क्या होता है कि इंसान बाजू का दूसरे को तो तकलीफ में मुब्तला करता है, उससे बढ़कर अपने अंदर गुस्सा भी और गिल्ट भी साथ जन्म ले लेती है, वो और ज्यादा तकलीफ दे चीज हो जाती है। फिर इसी तरह यह है कि बाज लोग दूसरों को थ्रेट करते हैं, बाज ब्लेम करते हैं, यानी गुस्सा दिलाने वाली चीजें क्या होती है, धमकी देना, ब्लेम करना, किसी के नाम धरना, किसी का मजाक उड़ाना, यानी बाज फिजिकल चीजें होती हैं कि जो तकलीफ देती हैं, और बाज औकात गुफ्तगु या बातें या अंदाज ऐसा होता है कि जो दूसरों के लिए अजियत का बायस बनता है। तो इन सारी चीजों के अल्टरनेट पेश करें और एक दूसरे की काउंसलिंग करें और एक दूसरे के साथ बहुत कूल एंड काम तरीके से कुछ ऐसे रेजोल्यूशन बनाएं कि जिससे मसाइल का हल निकले, क्योंकि सिर्फ खामोशी इख्तियार कर लेना और गुस्से में खुद ही कूदते रहना ये भी ठीक नहीं है। यानी स्पीक आउट, एक दूसरे से कम्युनिकेट करें, बताएं कि क्या अच्छा नहीं लगता, और सिर्फ ये ना बताएं कि क्या अच्छा नहीं लगता, ये भी बताएं क्या अच्छा लगता है। और अगर आप अपनी गुफ्तगू का आगाज इससे करें कि यह भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा, बस सिर्फ ये छोटी सी चीज जो है अच्छा। बाज़ वक़्त ऐसे होता है कि आप दूसरे को समझाते रहते हो, फिर भी नहीं समझ के देता, तो ऐसी सूरत में क्या करें, फिर खुद कोई ऐसा तरीका इख्तियार करें कि उस सिचुएशन को अवॉइड करें, यानी आप वहां से हट जाएं। या ये कि कोई ऐसी चीज है, मिसाल के तौर पे आपने कहीं कोई फर्नीचर ऐसा रखा हुआ है कि जिसको हर दफा किसी के गुजरने से धक्का पड़ता है और आप इरिटेट होते हैं, तो फिर क्या करें, उसकी जगह बदल दें, या कोई और ऐसी वजह बन रही है, या ये कि दरवाजे का कोई हैंडल ढीला है, या उसकी कोई ची ची की आवाज आ रही है, तो बजाय इसके कहें कि मत खोलो, बंद करो, उठे उसे तेल डाल दें या कुछ और करें कि जिससे वो मसला ही खत्म हो जाए। मकसद ये है कहने का कि सोल्यूशन निकालें, ना कि सिर्फ गुस्से का इजहार करते रहें या गुस्सा सिर्फ अपने अंदर बंद कर लें और फिर वो डिप्रेशन में बदल जाए और एंग्जाइटी शुरू हो जाए, तो ये रवैये जो है दुरुस्त नहीं है। असल में इसका ताल्लुक जहनी सेहत से भी होता है। जो लोग जहनी तौर पर सेहतमंद होते हैं वो कम गुस्सा करते हैं और इजहार करते भी हैं तो सुलझे हुए अंदाज में। इंशाल्लाह गुस्से के मौजू पर अभी मजीद गुफ्तगू होगी। कुछ और भी चीजें और तरीके ऐसे हैं, कुछ और चीजें भी हैं, इंशाल्लाह इस पर आप भी सोचिए, मैं भी मजीद सोचूंगी, और आपसे पूछा जाएगा कि आपने क्या सीखा और आपने क्या सोचा और मजीद आपका इनपुट। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته